हेलो दोस्तों, अगर आप रेलवे में जॉब करना चाहते हैं तो आपके लिए खुशखबरी आ गई है। 3,162 पोस्ट खाली है रेलवे में और 10 पास एलिजिबल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं रेलवे में। दोस्तों, इसी खबर के बारे में पूरी डिटेल देने वाला हूं और पूरी जानकारी देने वाला हूं इस वीडियो में। तो देखते रहिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे देखिए रेड कलर की बटन प्रेस करके उसके बगल में बेल के आइकॉन है, उसे प्रेस कर लीजिए मेरे आगे आने वाली सारी वीडियो की तुरंत जानकारी पाने के लिए। दोस्तों, ये वीडियो अच्छा लगेगा तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। इस चैनल का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है दोस्तों। आइए बताते हैं डिटेल्स, क्या है एजुकेशन क्वालिफिकेशन और क्या है सिलेक्शन प्रोसेस। दोस्तों, 3,162 पोस्ट टोटल खाली है रेलवे के रिक्रूटमेंट में और इसे अप्लीकेशन देने के लिए आप एक वेबसाइट rrcnr.org पे विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको भरना पड़ेगा। उससे पहले आप जान लीजिए कि इसकी एलिजिबिलिटी क्या है। दोस्तों, जिन्होंने 10th पास किया है और आईटीआई का सर्टिफिकेट है और किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, वो इसे अप्लाई कर सकते हैं और उनकी जो एज लिमिट होगी वो 15 साल से लेकर 24 साल के बीच की होनी चाहिए। दोस्तों, इसका जो लास्ट एप्लीकेशन डेट है वो है 27 जनवरी 2018 और इस फॉर्म भरने के बाद जो मेरिट लिस्ट निकलेगी आपकी वो 15 फरवरी से लेकर 28 फरवरी के बीच आपको मेरिट लिस्ट या फिर जो रिजल्ट होता है वो डिस्प्ले किया जाएगा। दोस्तों, तो आपको 17 जनवरी 2018 से पहले इस फॉर्म को भर देना है, शाम 5 बजे से पहले। इसी तरह अलग अलग कैटेगरी के पोस्ट खाली है जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे देखने को कितनी पोस्ट खाली है और इसके ऑफिशियल वेबसाइट में विजिट करके आप डिटेल देख सकते हैं कि कितनी पोस्ट किस लेवल पे खाली है। दोस्तों, हम आपको और भी बात बता दें कि इसकी फीस स्ट्रक्चर जो होगी वो 100 रुपए है जो कि नॉन रिफंडेबल है और बाकी कैटेगरीज के लिए SC ST के लिए फ्री है। और एज रिलैक्सेशन की बात करें तो SC ST को एज पर गवर्नमेंट रूल्स एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है। दोस्तों, सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो ये मेरिट लिस्ट पे इसका एवरेज मार्क पे कम से कम 50% मार्क जिनको होंगे उनको ही सिलेक्ट किया जाएगा और आपके एग्रीगेट जो आईटीआई के एग्जाम के इक्वल इंपॉर्टेंस भी 50% मार्क भी होने चाहिए। तो इसी बेस पे आपका सिलेक्शन होगा। आइए हम आपको बताते हैं कि इसे अप्लाई कैसे करते हैं और कौन सी वेबसाइट। आपको क्या करना होगा, आपको टाइप करना होगा rrcnr.org और ऐसी वेबसाइट आपके सामने खुल जाएगी। दोस्तों, ऐसी वेबसाइट खुलने के बाद आप देख सकते हैं काइंडली अटेंस नोटिस RRCNR 03/27 अप्रेंटिस एक्ट ऑनलाइन, जो कि हाईलाइट करके मैं दिखाता हूँ। ये जो एडवर्टाइजमेंट है उसे आपको यहाँ पे फॉर एप्लीकेशन ऑनलाइन क्लिक हियर, ये ब्लू कलर की क्लिक हियर को क्लिक करना है। इसे क्लिक करते ही एक नया पेज खुलेगा जिसमें आपको ऑनलाइन और लॉगिन लिखा होगा और अगर आप पहले से लॉगिन हैं तो यहाँ से लॉगिन क्लिक करके आप अपने यूजर भी पासवर्ड से लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप नया लॉगिन करना चाहते हैं तो ऑनलाइन एप्लीकेशन पे क्लिक कीजिए जो कि ब्लू कलर में दिख रही है। उसे क्लिक करते ही आपको एक नोटिफिकेशन खुल जाएगा जिसमें इस पूरी जो एडवर्टाइजमेंट है उसकी पूरी डिटेल यहाँ पे दी गई है। तो इसे ध्यान से पढ़ लीजिएगा और अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर लीजिएगा और जितने भी इसमें पोस्ट खाली हैं उसकी सारी डिटेल इस पेज पे दी गई है। तो आप पूरी जानकारी यहाँ से ले सकते हैं। उसके बाद आपको क्लिक करना होगा सबसे नीचे दी गई बटन पे जो कि आपको मिल जाएगी यहाँ पे प्रोसीड टू ऑनलाइन एप्लीकेशन और इसे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इसे क्लिक करते हैं आपको नोटिफिकेशन आता है तो इसे डिक्लेरेशन को आपको टिक मार्क करना होगा, चेक बॉक्स को क्लिक करना होगा। तो उसके बाद आप इसे प्रोसीड टू ऑनलाइन क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इसे क्लिक करते हैं एक नया फॉर्म खुल जाता है जिसमें आपको कैंडिडेट नेम मीन्स जिनको अप्लाई करना है और ईमेल आईडी, आपकी वैलिड ईमेल आईडी होनी बहुत जरूरी है दोस्तों और मोबाइल नंबर, एक वैलिड मोबाइल नंबर होना जरूरी है जिसपे आपको ओटीपी रिसीव हो सके। आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, कैटेगरी, फिजिकल चैलेंज यस नो, एक्समैन सर्विस, एक्स सर्विस मैन यस नो करके आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है और आपकी रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगी। रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपका एक प्रोफाइल बन जाता है जिसपे आप सारी रिक्रूटमेंट की प्रोसेस कंप्लीट कर पाएंगे। दोस्तों, इस फॉर्म रिलेटेड कोई क्वेरी हो अगर आपको तो प्लीज कमेंट बॉक्स में पोस्ट कीजिए, मैं आप जवाब जरूर दूंगा। और बहुत सारी वीडियो जैसे लाते रहता हूँ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नीचे देखिए बेल बटन की आइकन को प्रेस कर लीजिएगा आगे आने वाली सारी वीडियो की तुरंत जानकारी पाने के लिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।